Hey guys, it's me Utkarsh and you are most welcome to my channel Parrots Alyssa। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ मेरी रैबिट की कुछ लवली और फ़नी मोमेंट शेयर करने वाला हूँ। आपने पिछली वीडियो में मुझे इतना सारा प्यार दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच। आपने मेरी रैबिट के लिए प्यारे प्यारे फ़नी नेम भी सजेस्ट किए थे, तो मैं वो भी शेयर करने वाला हूँ आपके साथ। ये बहुत ज़्यादा एक्टिव है, नाइट में दिन के मुकाबले और ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाता है, जिसका एक बहुत सिंपल सा रीज़न है। रैबिट कम टेम्परेचर में ज़्यादा एक्टिव होते हैं और नाइट में दिन के मुकाबले टेम्परेचर कम होता है। रैबिट डॉन और डस्ट के टाइम भी एनर्जेटिक हो जाते हैं। इसके स्लीपिंग के पोजेस देख के आप तो हैरान हो जाएंगे। इसका फेवरेट प्लेस है बेड के नीचे। एक और बात शेयर करनी थी आपसे, ये पॉटी ट्रेन भी हो चुका है। हमारा टुक टुक अपने लिटर बॉक्स में ही पी और पू करता है। जी हाँ, सही सुना आपने, हमने हमारे बनी का नाम टुक टुक रखा है ना प्यारा नाम। आपने जो नेम सजेस्ट किए थे उसमें मैंने अपनी क्रिएटिविटी को ऐड करके एक फ़नी और लवली सा नाम डिसाइड किया है। आपको हमारे बनी का नाम कैसा लगा, ओपिनियंस ज़रूर शेयर करिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और हमें कमेंट्स में बताइए कि हम किस किस टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो बनाएं। थैंक यू।